हेलो मॉम्स। बदलते मौसम में बच्चों को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे बच्चे काफ़ी परेशान हो जाते हैं। एलोपैथिक दवाओं से परेशानी दूर तो हो जाती है, लेकिन उसके बाद भी काफ़ी दिनों तक खांसी रहती है और भूख भी काफ़ी कम हो जाती है। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चाय बनाना सिखाएंगे जो बच्चों को मज़ेदार भी लगेगी, उनकी खांसी को भी कम करेगी, भूख को भी बढ़ाएगी और उनकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग कर देगी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप भी हमारे एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठा सकें, और बेल आइकन दबाइए ताकि आपसे हमारी कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस ना हो। तो ये चाय बनाने के लिए हमने एक छोटी अदरक ली है, जिसे हमने स्मॉल पीसेस में काट लिया है, और 2 चम्मच शहद लिया है, और 6 मुनक्का के दाने लिए हैं। ये आपको किसी भी स्टोर पे मिल सकते हैं। और आधा नींबू है जिसे हमने रस ले लिया है, और 1 कप पानी लिया है जिससे हम अपनी चाय तैयार करेंगे। अदरक, नींबू और शहद से खांसी काफ़ी कम हो जाती है, और मुनक्का से भूख भी बढ़ जाती है और इम्यूनिटी भी स्ट्रांग हो जाती है। चाय बनाने के लिए एक पैन ले लें और उसमें जो पानी है उसको पूरा डाल दें। पूरा 1 कप पानी डाल दें पैन के अंदर, और फिर उसके बाद उसमें जो अदरक हमने काटी हुई है उसको डालेंगे, और इसके साथ साथ जो मुनक्का के दाने हैं वो भी उस पैन में डाल देंगे। अब इस पैन को गैस पर रख दें और गैस की फ्लेम को ऑन कर दें। पानी में अच्छे से उबाल आने दें। जब पानी में एक उबाल आ जाए तो गैस की फ्लेम को कम कर दें। इस मिक्सचर को अपनी क्वांटिटी का आधा होने तक पकाएं। अब हमारा पानी उबल चुका है और ये अपनी क्वांटिटी का आधा हो गया है, और ये थोड़ा ठंडा भी हो गया है। तो अब हम मुनक्का के दानों को चम्मच से दबा दबा कर उनकी पल्प को बाहर निकाल लेंगे। हर दाने को दबाकर उसकी पल्प को। अब इस पानी में हम शहद, जो 2 चम्मच हमारा था, वो मिला देंगे, और साथ में ये नींबू का रस। तो ये चाय बनकर तैयार है। इसको एक छन्नी की मदद से छान लेंगे और इसको ढककर रख लें, और थोड़ा थोड़ा करके 3-4 बार एक दिन में पिलाएं। 2-3 दिन तक पिलाने से बच्चे की खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी और भूख भी बढ़ जाएगी।